स्टार्ट करके देखते हैं। स्टार्ट नहीं किया तो स्टार्ट करते हैं तो कैसा रहता है। ये रह गया गाड़ी और ये स्टार्ट हो गया। अगर आप इंजन का साउंड सुनते हैं और ये भाई जो कि साइलेंसर टोटल लेते हैं, एकदम स्मूथ साउंड है। और ये देखिए साउंड आप सुनिए। जो पहले का जो ग्लैमर था भाई, क्योंकि मैं ग्लैमर को यूज़ कर चुका हूँ, अपना ग्रुप में ग्लैमर था, तो उस हिसाब से ये इंजन चेंज हुआ है। बहुत ही रिफाइन इंजन हुआ है, साउंड में कुछ अलग गूंज रहा है। तो वह साउंड कहीं ना कहीं काफ़ी अच्छा किया गया है।